किसानों आंदोलन के दौरान जैसे हमने उनको कास्टिगेट किया कि खालिस्तानी है, ये तो अपने आप को मालिक समझ बैठे हैं। और अब तो ऑस्ट्रेलिया से प्रूफ आ गए हैं कि वहां पर जितना डिफेसिंग हो रहा है मंदिर को हिंदुओं के द्वारा हो रहा है। हिंदू स्वयं सेवक संघ जो है, इट इज बीइंग सीन नाउ एज ए ऑर्गेनाइजेशन जो उग्रवादी है वहां पर। सर ये मैं बता रहा हूं आपको, और ऑस्ट्रेलिया के पॉलिटिकल सर्कल्स में चर्चा है। मेरी आज सुबह बात हुई वहां पे एक ऑस्ट्रेलियन पॉलिटिशियन से जो लिबरल पार्टी के मेंबर है, वो बोलता है कि हिंदूज आर बीइंग सीन विद द सस्पिशन इन ऑस्ट्रेलिया नाउ। बोलते ये तो हमारे लिए थ्रेट है, हमारे लिए भविष्य का खतरा है। जैसे इस्लामिक फंडामेंटलिज्म खतरा है, हिंदू फंडामेंटलिज्म उग्रवाद भी एक खतरा है। सर हम कर क्या रहे हैं अल्टीमेटली? वाहेगुरु जी का खालसा, वाहेगुरु जी की फतेह। आई एम सिमरनजीत सिंह मान, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट इन इंडिया एंड द प्रेसिडेंट ऑफ द पॉलिटिकल पार्टी ऑफ द सिख्स, श्रोमणी अकाली दल अमृतसर, स्पीकिंग टू यू डायरेक्टली थ्रू दिस वीडियो अबाउट द अलार्मिंग स्टेट ऑफ अफेयर्स रिगार्डिंग द सिख diaspora in Canada. Prime Minister Trudeau of Canada has said in Parliament that the Hindu Indian state is behind the assassination of a Sikh leader who was canvassing for freedom of the Sikhs in India and Asia, that being Hardeep Singh Nijjar. These are very, very serious charges, and Prime Minister Trudeau has asked his allies, the Five Eyes, that are Canada, Britain, USA, New Zealand, and Australia, to take the breach of Canadian sovereignty by the Hindu Indian state very, very strongly. At this very hour, I am sitting in Delhi, and I have come to know through another member of parliament that another Sikh in Winnipeg, a state in Canada, his name is Sukhdul Singh from Dunake village in Moga, that he too has been assassinated. These extrajudicial murders in foreign countries of Sikhs who've taken refuge, political asylum in these countries, is a dreadful atrocity and defiance of international law. And I think everyone who hears this video will take action and write to Prime Minister Narendra Modi in India that he must come on the stage and give a statement about these two assassinations in British Columbia and now in Winnipeg of Canada. These are alarming moments for us Sikhs, and though we are a stateless people, during World War II, Churchill told his nation that we will fight on the beaches, we'll fight in the streets. Now, since we are a stateless people, we can't fight with arms, but we will give resistance to these Hindutva forces in our very homes, in our very streets, in our gullies, on our roads, on our sits, in our cities, wherever we have bought ourselves to live in the world. And we will defy this Hindutva and the intelligence agencies led by the National Security Advisor of India and Raw Intelligence Agency, Intelligence Bureau Agency, and military intelligence agencies, which come under the National Security Advisor. We will not give in. We will fight peacefully, democratically, and in words. Thank you very much. I hope
you will all sympathize with these extrajudicial killings in foreign countries of Sikhs who want to canvass for an independent sovereign Sikh state of their own in the Indian subcontinent. Thank you very much. Waheguru Ji Ka Khalsa, Waheguru Ji Fateh. पिछले कुछ दिनों से एक खबर भारत और कनाडा को लेकर के रोजाना आ रही है और भारत के मीडिया में ये सब छाई हुई है। भारत का जो मेन स्ट्रीम मीडिया है यहाँ पर वो दिखाने की कोशिश कर रहा है कि कनाडा जो है वो भारत के ऊपर आरोप लगा करके फंस चुका है और वहाँ के जो प्राइम मिनिस्टर हैं जस्टिन ट्रूडो, उनकी बड़ी बेइज्जती हो रही है और उनकी जो पॉपुलरिटी है उसका ग्राफ बहुत गिर गया है। और आज की तारीख में अगर चुनाव वहाँ पर होते हैं तो जस्टिन ट्रूडो हार जाएंगे और वहाँ पर जो विपक्ष की पार्टी है कंजर्वेटिव पार्टी वो इस वक्त वहाँ पर सत्ता में आ जाएगी। अच्छा, यहाँ पर मेन मीडिया में जो खबरें हैं भारत का मीडिया उसका क्या कहा जाए, वर्ल्ड में 143वें रैंक पर है और ये जो पिछले एक दशक से लगभग जो मीडिया ने लाइन पकड़ी है वो सरकार के सपोर्ट में होती है, सरकार का समर्थन करते हैं लोग, करना चाहिए सही चीज़ों पर। अगर कहीं कुछ चीज़ें ठीक नहीं है तो उस पर सरकार के समर्थन में नहीं विरोध में बोला जाता है। और विपक्ष जो है किसी भी देश में इसी काम के लिए होता है कि वो सरकार को मॉनिटर करे, सरकार को बैलेंस रखने की कोशिश करे और सरकार की जहाँ कोई गलती हो तो उसको वो बताने की कोशिश करे, बताए। और सरकार अगर उस पर काम नहीं करती है तो फिर वो जनता के बीच जा करके तो अपनी बात को रखे और धरना प्रदर्शन, ये तमाम चीज़ें होती हैं। भारत में जब किसानों का आंदोलन हुआ तो भारत की मीडिया ने किसान संगठन से जुड़े हुए लोगों को, पंजाब से जुड़े हुए लोगों को खालिस्तानी, आतंकवादी और पाकिस्तानी और चीन से पैसा लेकर के कर रहे हैं, एक से एक बदतरीन गाली उनको दी। जो पंजाब के लोग हैं सिख कम्युनिटी के लोग थे, अब ये मीडिया हमारा एकदम से खूंखार हो जाता है, दुश्मनों की तरह रवैया अख्तियार कर लेता है, वो अपने लोगों को शर्मिंदा करता है, अपने लोगों को जलील करने की कोई मौका नहीं छोड़ता है। चाहे भारत के मुसलमान हो, सिख हो, दलित हो, आदिवासी हैं, कोई जो भी वीकर सेक्शन से है या माइनॉरिटी में है, उसके ख़िलाफ़ भारत के मीडिया ने इस वक्त जो काम शुरू किया हुआ है वो बेहद खौफनाक, ख़तरनाक है। और जब कभी भी भारत की तबाही और बर्बादी का जो इतिहास लिखा जाएगा तो आने वाले वक्त के जो हिस्टोरियंस हैं वो लिखेंगे कि भारत की मीडिया ने एक संगठन के साथ साठगांठ करके किस तरह से भारत को बर्बाद करने का काम किया। जैसा हमने बताया कनाडा को लेकर के बहुत सारी अपडेट्स आ रही हैं, बहुत सारी खबरें आ रही हैं, तो एक तो खबर की हेडिंग हम अखबार मीडिया की बताते हैं कि भारत का मीडिया किस तरह की खबरें कनाडा को लेकर के चला रहा है। कान खोलकर सुन ले ट्रूडो, ये सिख खालिस्तानियों पर कैसे दहाड़ा, किसी सिख ने खालिस्तान को बुरा भला कहा है तो उसके ऊपर ये खबर छापी हुई है। तो आप ट्रूडो का क्यों सुना रहे हैं, आप उनसे कहिए जो हिंदू राष्ट्र की बात करते हैं उनको सुनाइए ना, हिंदू राष्ट्र की बात करने वालों को कि देखो ये एक सिख है और खालिस्तान की बात हो रही है तो ये खालिस्तान का विरोध कर रहा है, तुम तो हिंदू राष्ट्र की बात करते हो। ट्रूडो से क्या मतलब, ट्रूडो हिंदुस्तान का कोई सांसद है, कोई विधायक है, कौन है वो एक देश का प्रधानमंत्री है। ये वन इंडिया हिंदी वेबसाइट है, उसकी खबर है। ये खबर और है, ये उसकी हेडिंग हम बताते हैं सिर्फ, दुनिया भर में ट्रूडो की ज़बरदस्त बेइज्जती, ब्रिटिश कोलंबिया के गवर्नर ने खोली पोल। अब ये न्यूज 18 पंजाब हरियाणा हिमाचल प्रदेश उस चैनल की का हेडिंग है। जितनी भी खबरें भारत में इस तरह की चलाई जाती है मेन स्ट्रीम पर वो आप ये समझ लीजिए कि सब की सब बोगस, बेसलेस और मनगढ़ंत होती हैं। एक खबर अफगानिस्तान पर जिस वक्त काबुल फॉल हुआ था
और अफगानिस्तान की राजधानी काबुल में तालिबान ने कब्जा किया था। रिपब्लिक भारत के चैनल पर एक खबर चलाई गई थी, वो बहुत बड़ा पत्रकार है, भारत का सरकार का बहुत करीबी है। उसने खबर चलाई कि काबुल में सरीना होटल की 5वीं मंजिल पर ISI और तालिबान के जो लोग हैं उनके बीच मीटिंग चल रही है। सरीना होटल काबुल के अंदर 5वीं मंजिल पर मीटिंग चल रही है ISI के साथ तालिबान की। अगले दिन खबर आई कि सरीना होटल की सिर्फ एक मंजिल है और वह 5वीं, दूसरी, तीसरी, चौथी को मंजिल ही नहीं है। तो ये अपने आप से फर्जी खबरें चला देते हैं। उसने सरीना होटल नाम सुना होगा और उसके बारे में उसने स्टडी नहीं की कि ये क्या है। उसने उसको लगा हुआ है कि शायद 5 स्टार 7 स्टार 9 स्टार कोई होटल होगा वहाँ पर VVIP उसके लिए, तो वहाँ पर फिर हम 5वीं मंजिल नाम ले दें या 7वीं मंजिल ले दें। वो भारत के दर्शक इसको, लेकिन लोगों ने बताया कि 5 मंजिल है ही नहीं उसमें। तो इस तरह से फर्जी खबरें चलाते हैं। अब यहाँ पर जो कनाडा के साथ मामलाते हैं, वो एक खालिस्तान के कोई सपोर्टर निज्जर था जो कनाडा की नागरिकता थी, उसकी हत्या कनाडा में हो जाती है। ये 18 जून को हत्या हुई थी, जिसके बाद वहाँ पर जांच पड़ताल होती रहती है और जांच पड़ताल के बाद जो निष्कर्ष निकलते हैं, और उसमें अभी 2G सम्मेलन में भारत आए हुए थे कनाडा के प्राइम मिनिस्टर जस्टिन ट्रूडो, उसके बाद वो कनाडा वापस जाते हैं और वहाँ की पार्लियामेंट में बताते हैं कि ये हत्या भारत ने करवाई है, जिसके बाद ये बवाल मचा हुआ है। पहली बार भारत के ऊपर इस तरह का आरोप लगाए कि किसी भारत ने किसी और देश में किसी की हत्या करवाई है। अब इसराइल पे इस तरह के आरोप लगते थे कि इसराइल ने ईरान के किसी वैज्ञानिक की हत्या करवा दी, लबनान के या और दूसरे देशों में वहाँ जाकर के ऑपरेशंस किए, सीरिया में जाकर के मारा। तो भारत में जब से 2014 में रिजिम चेंज हुआ है और एक दूसरी विचारधारा की सरकार आई है, तो वो भी घर में घुस के मारेंगे। मीडिया इसी तरह की हेडलाइन सुनाता है, घर में घुस के मारेंगे। तो ये घर में घुस के मारने जैसा बात हुई, कनाडा में अगर हत्या हुई और कनाडा का प्राइम मिनिस्टर कह रहा है। इस पर भारत सरकार के प्राइम मिनिस्टर को बोलना चाहिए था। प्राइम मिनिस्टर की तरफ से आज की तारीख तक किसी तरह का रिप्लाई उसमें नहीं आया है। भारत सरकार की तरफ से विदेश मंत्रालय के जो अधिकारी हैं वो ज़रूर अपना बयान देते हैं और ANI और बाकी जगहों पर वो पब्लिश हो जाते हैं या वीडियोज़ उनके सर्कुलेट कर दिए जाते हैं। तो इसमें प्रधानमंत्री ने आरोप लगाए तो प्रधानमंत्री को जवाब देना चाहिए था। वहीं एक खबर आज इसको लेकर के आइए और अपडेट्स बताएंगे। ये न्यूयॉर्क टाइम्स के हवाले से खबर है कि निज्जर की हत्या की जो जानकारी है, अमेरिका ने कनाडा को ये जानकारी दी थी। न्यूयॉर्क टाइम्स ने सूत्रों के हवाले से खबर दी है कि शेख अलगावादी हरदीप सिंह निज्जर की हत्या के बाद अमेरिका ने कनाडा को खुफिया जानकारियाँ मुहैया कराई थी, लेकिन ओटावा द्वारा रोके गए संचार अधिक निश्चित थे और इससे भारत पर साजिश रचने का आरोप लगाया गया। यह रिपोर्ट शनिवार को तबाही जब कनाडा के शीर्ष अमेरिकी राजनयिक ने पुष्टि की कि 5 Eyes साझेदारी के बीच साझा खुफिया जानकारी थी, जिससे कनाडाई धरती पर एक खालिस्तानी चरमपंथी की हत्या में कनाडा के प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो को भारत के खिलाफ आक्रामक आरोप लगाने के लिए प्रेरित किया था। आरोपों ने भारत को क्रोधित कर दिया है, जिससे आरोपों को बेतुका प्रेरित कहकर खारिज कर दिया। इस मामले पर ओटावा के एक भारतीय अधिकारी को निष्कासित करने के बदले में एक वरिष्ठ कनाडाई राजनयिक को निष्कासित कर दिया। भारत ने कनाडा पर आतंकवादियों के लिए सुरक्षित पनागा होने का भी आरोप लगाया है। ये एक अपडेट है जो हमने आपको बताया। वहीं पर कनाडा और भारत के बीच जो लगातार विवाद गहराता जा रहा है, इसको लेकर अमेरिका बहुत ज़्यादा चिंतित है। ऐसा कहना है अमेरिका के विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकन का।
भारत और कनाडा के बीच विवाद लगातार गहराता जा रहा है। इस बीच अमेरिका के विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकन ने कहा है कि कनाडा के प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो ने एक सिख अलगाववादी नेता की हत्या के मामले में भारत पर संलिप्त भारत की संलिप्तता के जो आरोप लगाए हैं उससे अमेरिका बेहद चिंतित है। ब्लिंकन ने साथ ही यह भी कहा कि यह जरूरी है कि भारत इस मामले की जाँच में कनाडा का के साथ मिलकर काम करे। अब अमेरिका तो भारत का दोस्त है, जो बाइडेन साहब भारत के प्रधानमंत्री के बहुत गहरे दोस्त हैं, हो सकता है कहीं साथ वात पड़े हों या खेले भी हों। खैर, अमेरिकी विदेश मंत्री ने शुक्रवार को संवाददाताओं से वार्ता में कहा कि अमेरिका इस विषय पर भारत सरकार के साथ सीधे सीधे संपर्क में है। खालिस्तानी हरदीप सिंह निज्जर की हत्या को लेकर भारत और कनाडा के बीच कूटनीतिक विवाद जारी है। कनाडा के ब्रिटिश कोलंबिया में 18 जून को हुई निज्जर की हत्या में भारतीय एजेंटों की संभावित संलिप्तता के जस्टिन ट्रूडो के आरोप के बाद ये विवाद उत्पन्न हुआ है। भारत के खिलाफ ट्रूडो के आरोपों के बारे में पूछे जाने पर अमेरिकी विदेश मंत्री ब्लिंकन ने कहा कि मुझे इस बारे में कुछ बातें कहनी हैं। पहली, प्रधानमंत्री ट्रूडो ने जो आरोप लगाए हैं उन्हें लेकर हम काफ़ी चिंतित हैं। विदेश मंत्री ने कहा कि हम लगातार कनाडाई सहयोगियों के साथ बातचीत कर रहे हैं, न केवल बातचीत बल्कि इस मुद्दे पर सहयोग भी कर रहे हैं, यानी इंटेलिजेंस शेयरिंग हो रही है और हमारे लिए ज़रूरी है कि कनाडा की जांच आगे बढ़े। साथ ही यह भी ज़रूरी है कि इस जाँच में भारत कनाडा के साथ काम करे। उन्होंने कहा कि हम जवाबदेही चाहते हैं। किससे? प्रधानमंत्री मोदी से? अमेरिका पूछ रहा है, हम जवाबदेही चाहते हैं। हम कह रहे हैं जवाबदेही चाहते हैं और ये अहम है कि जांच सही दिशा में आगे बढ़े और किसी निष्कर्ष तक पहुंचे। उन्होंने कहा कि हमारा मानना है कि जांच आगे बढ़े और पूरी हो। हम उम्मीद करते हैं कि हमारे भारतीय मित्र इस जाँच में सहयोग करेंगे। अब अमेरिका 5 आईज जो एक गठबंधन है, संगठन है, उसका मेम्बर है, जिसमें ब्रिटेन, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड और कनाडा ये शामिल है। ये पांचों मुल्क आपस में इंटेलिजेंस शेयरिंग करते हैं। किसी को किसी तरह की कोई जानकारी मिलती है किसी देश के खिलाफ, अगर कहीं कुछ हो रहा है तो वो एक दूसरे को ये जानकारी तत्काल देते हैं। अमेरिका उसका सदस्य है, कनाडा उसका सदस्य है, ब्रिटेन उसका सदस्य है। यहाँ थोड़ा सा बता दें कि कनाडा दुनिया का एरिया के अतबार से सबसे बड़ा देश है। रूस के बाद कनाडा का रकबा जो है वो सबसे ज़्यादा है। कनाडा की कुल आबादी 3.5-4 करोड़ की है। भारत 140 करोड़ का देश है। भारत का बाजार सबको चाहिए। चीन से लड़ने के लिए अमेरिका को भारत की ज़रूरत है, चीन को कंट्रोल करना इसलिए। इसके अलावा भारत की में उसको अपना सामान बेचना है, अपने हथियार बेचने हैं, इसके लिए भारत की ज़रूरत है। अदरवाइज कोई भी सरकार हो, कोई प्रधानमंत्री हो, अमेरिका भारत के ज़्यादा नज़दीक नहीं जा सकता है। वो बहुत शातिर मुल्क हैं। अब जो कनाडा के मित्र देश हैं, जिसमें यूरोप के देश हैं, अमेरिका है और अफ्रीका के भी देशों में पर कनाडा का काफ़ी गहरा मामला है, उधर ऑस्ट्रेलिया, जापान, न्यूजीलैंड, मलेशिया, इंडोनेशिया, ये साथ ही इस मामले में भारत के जो विरोधी देश हैं, चाइना है, पाकिस्तान है, नेपाल है, श्रीलंका है, ये सब कनाडा के साथ खड़े होते हुए नज़र आएंगे आगे चल के। तो भारत एक तरह से यहाँ पर अकेला रहता हुआ नज़र आ रहा है। अब इसी मामले पर एक और रिपोर्ट है, वो हम आपको बताएंगे और ये बहुत गंभीर रिपोर्ट है, बेहद गंभीर इसमें आरोप लगाए गए हैं। उससे पहले एक और रिपोर्ट बता दें कि जब से ये विवाद पैदा हुआ है भारत कनाडा के बीच, उसके बाद कुछ समस्याएं बढ़ी हैं भारत और कनाडा के बीच। आम लोगों को, भारतीय लोगों को कनाडा में परेशानी हो रही है। ये रिपोर्ट है कुछ इस तरह से कि भारत और कनाडा के बीच पैदा हुए राजनीतिक संकट का असर अब समाज में भी देखने में आ रहा है, जहां भारतीय मीडिया का एक वर्ग इस मामले में अलगाववाद के समर्थक सिखों के खिलाफ बड़ी कठोर भाषा इस्तेमाल कर रहा है, वहीं कनाडा में रह रहे हिंदू समुदाय के लोगों को धमकियाँ दिए जाने की खबरें आ रही हैं। कनाडा में जो भारत के हिंदू समाज के लोग रह रहे हैं उनको
जो खालिस्तान सपोर्टर्स हैं वो धमकी दे रहे हैं, और एक कोई है पन्नू नाम का, उसने कनाडा छोड़ने तक की धमकी दी कि यहाँ से जाएं और अपने भारत लौटें वापस आओ। एक सिख अलगाववादी हरदीप सिंह निज्जर की हत्या को लेकर कनाडा और भारत के बीच विवाद ने प्रवासी भारतीय समुदाय के राजनीतिक बहस को हवा दे दी है। सोशल मीडिया पर एक वीडियो क्लिप वायरल हो रहा है जिसमें अमेरिका का एक सिख अलगाववादी ग्रुप कनाडा में हिंदुओं को भारत लौटने को कह रहा है। कथित तौर पर यह वीडियो 12 सितंबर को फिल्माया गया जिसमें सिख फॉर जस्टिस के मुखिया गुरपंत सिंह पन्नू ने कहा कि भारतीय कनाडाई हिंदुओं आपने कनाडा और कनाडा में संविधान के प्रति अपनी निष्ठा से इनकार कर दिया है। उन्होंने कहा कि अब उनका ठिकाना भारत है, कनाडा छोड़िए भारत जाइए। पन्नू ने कहा, पन्नू कनाडा और अमेरिका के दोहरे नागरिक हैं। अच्छा, दो जगह किसको नागरिकता मिली है? अभी इसकी कुछ प्रॉपर्टी भारत सरकार ने कल जब्त कर ली है, उसको वहाँ से कुछ ज़मीन की खेती की और कुछ मकान वगैरह तो भारत सरकार ने पंजाब में इसके वो जब्त कर लिए हैं। पन्नू कनाडा और अमेरिका के दोहरे नागरिक हैं और निज्जर के मित्र थे। उनका ये वीडियो ऑनलाइन और भारतीय मीडिया में बहुत अधिक शेयर किया जा रहा है। तो यहाँ पर मामला बिगड़ रहे हैं और ये इंटरनेशनल अफेयर्स हैं। इस पर फॉरेन मिनिस्ट्री और जो NSA हैं, वैसे भारत के जो NSA हैं अजीत डोवाल राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार, उनके बारे में जब वो NSA बनाए जाने वाले थे तो मीडिया में बड़ी रिपोर्ट थी, और 007 जेम्स बॉन्ड और वो पाकिस्तान में 7 साल रहे, उन्होंने ऑपरेशन ब्लू स्टार में ये भूमिका निभाई, तमाम तरह की बड़ी बड़ी बात तारीफें उनकी बातें हो रही थी। लेकिन उनकी कोई अगर हम इस दौर में सफलता देखें तो सफलता कहीं किसी मामले को लेकर है नहीं। चीन भारत में बैठा हुआ है और कुछ नहीं हो सका अभी तक। बातें चल रही हैं, वार्ताएं चल रही हैं, लेकिन उसमें कोई सोल्यूशन अभी तक नहीं निकला है। और आज की तारीख तक भी चाइना भारत में लद्दाख में बैठा हुआ है। और जो अफगानिस्तान वगैरह को लेकर के रिलेशन थे वो भी जिस वक्त काबुल फॉल हुआ था तो तालिबान की तरफ से बड़ी सख्त प्रतिक्रियाएँ आई थी, अगर मीडिया में लोगों ने देखा हो। भारत के प्रधानमंत्री जब 2014 में प्रधानमंत्री की शपथ ली थी उन्होंने, तो उस वक्त उन्होंने सार्क के देशों के तमाम जो राष्ट्राध्यक्ष थे उनको इनवाइट किया था और उम्मीद थी कि बहुत अच्छा था, ये सबको लेकर के साथ चलेंगे। लेकिन आज की तारीख में जो हम देखते हैं तो पाकिस्तान हमारा दुश्मन देश है। जिस दिन से भारत पाकिस्तान का बंटवारा हुआ है उसी दिन से पाकिस्तान दुश्मन है। चीन भी हमारा दुश्मन देश है। नेपाल से हमारे ताल्लुकात अच्छे नहीं, बांग्लादेश से भी बस ऐसे ही हैं सरसरे। श्रीलंका चाइना के पास बैठा हुआ है, चाइना की गोद में। मॉरिशस मालदीव वो चाइना के सपोर्ट में है। मालदीव में आमतौर पर भारत के खिलाफ आए दिन प्रदर्शन भी होते रहते हैं। तो हम अपने सराउंडिंग में देखें तो किसी भी भारतीय पड़ोसी से भारत के संबंध इस वक्त अच्छे नहीं हैं। हमारे संबंध अच्छे किससे? इसराइल से और अमेरिका से। अमेरिका इस वक्त कनाडा के साथ है, इसराइल की कोई हैसियत नहीं है। इसराइल से अमेरिका और यूरोप अपने आप को अलग कर लें तो 24 घंटे तो छोड़िए, 2 घंटे के अंदर फलस्तीन के जो लोग हैं वो जितने भी उसकी टेक्नोलॉजी और हथियार और जो भी कुछ है वो सब बराबर कर देंगे। इसराइल की एग्जिस्टेंस अमेरिका और यूरोप की ताकत के ऊपर है। पर्सनली इसराइल का कोई वजूद है नहीं। अरब के देशों से भारत के मामला चाहे वो ईरान हो या सऊदी अरब है या UAE है अब पहले जैसे नहीं रहे जैसे 2014-15-16 के वक्त में थे। अभी G20 में UAE के किंग क्राउन प्रिंस, सऊदी अरब, तुर्की के राष्ट्रपति, जॉर्डन के राष्ट्रपति किंग वो सब यहाँ पर आए हुए थे। यहाँ से जाते ही UN में जो अभी महासभा हुई है तुर्की ने कश्मीर का इशू उठाया है, सऊदी अरब ने कश्मीर का इशू उठाया है। तो भारत के साथ कारोबारी साझेदारियाँ हैं उनकी, लेकिन जहाँ पर इशू है तो वो भारत के साथ नहीं है। अब यहाँ एक और बहुत बड़ी अपडेट है और वो अपडेट उसके हम वीडियो भी दिखाएंगे और आप आराम से खुद भी सर्च कर सकते हैं। किसान सिमरनजीत सिंह मान, ये अकाउंट आप फेसबुक पे, ट्विटर पे,
या YouTube पे तलाश करेंगे तो आपको मिल जाएगा। ये किसान सिमरनजीत सिंह मान एक पूर्व IPS ऑफिसर हैं, मौजूदा वर्तमान में सांसद हैं, श्रोमणी अकाली दल के सांसद हैं। उनके जो वीडियोज आ रहे हैं वो खुल्लम खुल्ला सीधे सीधे आरोप लगा रहे हैं कि भारत के विदेश मंत्रालय भारत के NSA रॉ सिखों की हत्याएं करवा रही है। नाम लेकर के, जगहों के नाम लेकर के, लोगों के नाम बता करके वो बता रहे हैं कि पंजाब के लाहौर में उसकी हत्या करवाई, कनाडा में फलां की हत्या करवाई, अमेरिका में उसकी हत्या करवाई, सबके नाम लेकर के बता रहे हैं और उसमें डायरेक्टली नाम ले रहे हैं रॉ और भारत की एजेंसी फॉरेन मिनिस्ट्री और NSA का। असल में थोड़ा सा और अब हम बैकग्राउंड में जाकर के बात करते हैं, और ये हम अपनी पिछली रिपोर्ट्स में बता चुके हैं कि भारत में दो दुश्मन हैं RSS के। नंबर वन पर जो दुश्मन है वो है सिख समाज, सिख कम्युनिटी जो आज है वो कभी सिख नहीं थी। गुरु नानक देव जी के वक्त में सिख धर्म की स्थापना हुई, उससे पहले हिंदू या सनातन धर्म था। गुरु नानक देव ने जो नया पंथ शुरू किया, नया धर्म शुरू किया, उसमें मूर्ति पूजा नहीं है, उसमें व्यक्ति पूजा नहीं है, उसमें आडंबर नहीं है, उसमें छल कपट नहीं है। पूरी तरह से उन्होंने समाज को प्योर किया और जो बुराइयां थी अंधविश्वास वगैरह उससे सबसे बिल्कुल बाहर निकाल के उन लोगों का को इकट्ठा करके नए पंथ नए धर्म की शुरुआत गुरु नानक देव जी ने की थी। अब ये जो समुदाय है, ये जो समाज है सिख समाज, RSS के हिंदू राष्ट्र के एजेंडे में हिमालय पर्वत की तरह बीच में है। भारत का अदर जो माइनॉरिटीज हैं जैसे मुस्लिम्स हैं, तो मुस्लिम्स का तो बस का नहीं है कि वो RSS के हिंदू राष्ट्र के एजेंडे पर को रोक सके या एजेंडे पर बात कर सके। जैसे ही कोई बोलेगा तो पाकिस्तान का एजेंट है और इसको बाहर से मदद मिल रही है और ये आतंकवादी है, पूरे कुनबे खानदान तक को उसके को लपेट दिया जाएगा और सब बर्बाद। बल्कि ये होगा कि भारत के जो मुसलमान हैं उसमें से बहुत सारे लोग जैसे हमारे अरशद मदनी, महमूद बंती और ये बरेली शरीफ वाले और बहुत सारे लोग ये गेरुए कपड़े पहन करके भी हो सकता है जेनेवा जाकर के प्रेस वार्ता करके कह दें कि साहब हिंदू राष्ट्र भारत बना दिया गया और हमें स्वीकार है और वी आर वेरी हैप्पी एंड देयर इज नो प्रॉब्लम फॉर एनी मुस्लिम इन इंडिया। ये रहा है इनका, महमूद मदनी और अरशद मदनी की फैमिली का, इसी तरह के काम ये करते रहे। और भी बहुत सारे लोग जो इंद्रेश कुमार जिसके ऊपर आतंकवाद के तमाम आरोप लगे थे, उसने जो एक संगठन बनाया हुआ है मुस्लिम विचार मंच कुछ इसी तरह के नाम से, उसमें लाखों मुसलमान भर गए। वो मुस्लिम इशू पर आकर के मुसलमानों को ही बुरा भला कहते हैं, गालियां तक बोलने को तैयार हो जाते हैं। तो वो लोग भी तस्लीम कर लेंगे, मान लेंगे कि हिंदू राष्ट्र है और हम खुश हैं। सिख कम्युनिटी नहीं मानेगी, दलित्स नहीं मानेंगे, आदिवासी नहीं मानेंगे इसको, हिंदू समाज के हिंदू राष्ट्र के फिलॉसफी को। तो यह टकराव विचारधारा का है। जब आप हिंदू राष्ट्र की बात करते हैं, हिंदू राष्ट्र की डिमांड करते हैं, तो आप किसी और को कैसे, जिस तरह से खालिस्तान की डिमांड करने वालों के खिलाफ देशद्रोह की कार्रवाई होती है, हिंदू राष्ट्र की डिमांड करने वालों के खिलाफ कार्रवाई क्यों नहीं होती। टेलीविजन चैनल पर डिबेट होती है, हिंदू राष्ट्र चाहिए, बाबा लोग अपने दरबार सजा करके बैठते हैं, वहाँ पर वो अपने जो उनके अनुयायी होते हैं उनके बीच कहते हैं कि हम हिंदू राष्ट्र बनाएंगे। देश में धर्म संसद लगती हैं, बड़े बड़े पुराने रिटायर्ड ऑफिसर्स वो हिंदू राष्ट्र को सपोर्ट करते हैं। तो आप किसी और को दोहरे मापदंड मत अपनाइए, देश संविधान, देश में एक संवैधानिक
प्रक्रिया लागू है, देश में एक संविधान है, संविधान के अनुरूप जो कुछ चीज़ें हैं उसने सारे धर्मों को आज़ादी दी है, हर एक के अधिकार सुरक्षित रखें, देश को संविधान से चलने दें और ये खुराफातें बंद हों। भारत एक बहुत बड़ा देश है, यहाँ पर बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज हैं, भारत सच में एक ग्लोबल प्लेटफॉर्म पर अपने आप को बहुत मजबूत से ला सकता है, लेकिन आप अपने ही लोगों के साथ इस तरह के दोहरे दलित हैं तो आप उनको एक्सेप्ट करने को तैयार नहीं है, आदिवासी हैं तो वो नक्सलवादी और पता नहीं क्या क्या उनको। तो यहाँ पर कुछ वीडियोज भी हैं, ये भाई जो किसान सिमरनजीत सिंह माने उनका वीडियो हम दिखाएंगे इसी रिपोर्ट के साथ में, आप देखें। किसी की कोई बात हो सकती है उसे सुना जाए, डंडा लेकर के उसको हाँकने की कोशिश नहीं की जाए, गलत हो सकती है, मेरी बात गलत हो सकती है, मैं समझता हूँ कि मेरे लिए ठीक है, हो सकता है मेरे साथ में जो कोई बैठा हो उसके लिए ठीक ना हो, हम एक दूसरे की इज्जत करना भी सीखें। दो पति पत्नी सालों साथ में रहते हैं, बड़ी मोहब्बत रहती है, बाहों में बाहें डाल के घूमते हैं, एक साथ रहते हैं, एक साथ खाते हैं पीते हैं, जब उनके दरमियान कोई बात को लेकर के किसी मुद्दों को लेकर मनमुटाव हो जाता है और वो अलग हो जाते हैं तो फिर एक दूसरे के जानी दुश्मन जैसा बर्ताव करते हैं, एक से एक गंदे आरोप लगाते हैं। ऐसा ही कुछ इस वक्त कनाडा के विवाद पर देखने को मिल रहा है। भारत का मीडिया ऐसा बर्ताव कर रहा है जैसे कोई तलाकशुदा, मीडिया को बैलेंस रहना चाहिए, बैलेंस नहीं बल्कि फैक्ट्स और रियलिटी पर रहना चाहिए। शुक्रिया आप सभी का, बने रहिए हमारे साथ। ये तो मैं खालिस्तानी बहुत बोल रहे हैं, जरा इनको टाइट करो। मैं बता रहा हूँ यूके हाई कमीशन के सामने से खड़ा होना बंद हो जाएंगे पाकिस्तानी, ये खालिस्तानी माफ कीजिए, जितने भी वहां पे खालिस्तान जिंदाबाद कह रहे हैं ना, एक बार लॉरेंस बिश्नोई को आपने बोल दिया, इनको ठिकाने लगाना जरा, ये सब के सब चुप हो जाएंगे, पीस हो जाएगा बिल्कुल अमेरिका में, ऑस्ट्रेलिया में लॉरेंस बिश्नोई जो अटैक हो रहे वो भी नहीं होंगे ये, अरे अटैक ये अपने बिल के अंदर घुस जाएंगे, खालिस्तानी इतना डरते हैं लॉरेंस बिश्नोई से, दे आर सो स्केर्ड ऑफ हिम, इनका बाप है वो, बाप इनका दद्दू है वो, हम जो सोच है कि देश वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह। मैं पंथ दा दास तोड़ा दास सिमरनजीत सिंह मान अज 21 सितंबर नूं दिल्ली विखे तुहाडे नाल विचार सांझे कर रहा हाँ। सारी सिख कौम नूं बहुत दुख है जो कैनेडा दे विच सा हरदीप सिंह निज्जर नूं इंडिया दी सरकार, इंडिया दे नैशनल सिक्योरिटी एडवाइजर, रॉ दी इंटेलिजेंस सर्विस, आईबी दी इंटेलिजेंस सर्विस, ते मिलिट्री इंटेलिजेंस दी सर्विस, बीजेपी आरएसएस दी दिल्ली दे विच सरकार ने उन्हां नूं सरी कैनेडा दे विच शहीद कर दिता है। मैं मुबारक दिंदा प्राइम मिनिस्टर ट्रूडो साहब नूं जिन्होंने अपनी पार्लियामेंट ओटावा दे विच कैनेडा च सारे भेद खोले है कि किवें किवें हिंदुस्तान दियां एजेंसीज नैशनल सिक्योरिटी एडवाइजर किवें उत्थे एहो जी असैसिनेशनस ते कतल करा रहे हैगे है। मैं बहुत ज़्यादा तारीफ करदा क्यों करके उन्होंने कहा कि जेड़ी उन्होंने जथेबंदी सिक्योरिटी की हैगी है फाइव आईज जिदे विच यूएसए है, यूके है, न्यूजीलैंड है, ऑस्ट्रेलिया है, उन्होंने नाल भी मैं गलबात करूँगा कि जेड़ी कैनेडा की बादशाही सोवरेनिटी है उहदे विच इंडिया ने साडे सिटीजनस दे उत्ते असैसिनेशन ते कतलेआम करवाई हैगी है। ये हुण बहुत खतरनाक चीज़ है
क्यों करके तुहानू पता होगा जे तुसी मेरी बुक नू कटोगे उहदे विच मैं इंडिया दी पार्लीमेंट दे विच भी पूरा दस्सिया कि किवें इंडिया दीआं इह सरकारां सिखां नू इस तरह असैसिनेट जानों मरवा रही है जिवें दीप सिंह सिद्धू नू हरियाणे दे विच मरवाता फिर मूसेवाल नू पंजाब दे विच मरवाता फिर अवतार सिंह ठंडे नू बर्मिंगहम बलैथ दे विच मरवाता फिर परमजीत सिंह पंजवड़ नू लाहौर पाकिस्तान दे विच मरवाता फिर कैनेडा दे विच अपने निज्जर साहब नू मरवाता जिवें सरी कैनेडा दे विच रिपू दमन सिंह मलक नू मरवाता हुण बहुत अजीब जी खबर आई है जिहड़ी रौं खड़े कर दिंदी है कि इंडिया दी हुकूमत ते सिक्योरिटी सर्विसिज ने कैनेडा दा सूबा विनीपैग दे विच एक होर सिख नू असैसिनेट ते मरवाता है जिहदा नां है सुखदेव सिंह ते उह साडे दुनके पिंड दा है जिहड़ा मोगे दे विच है उत्थे भी मैं जांदा रहिंदा है क्योंकि मैं उस इलाके दा मैंबर पार्लीमेंट पहिलां रहा है और हुण भी जांदा आउंदा रहिंदा है ते मैनूं बड़ी अफसोस है कि इस तरह हिंदुत्वा दी हुकूमत सिखां दे बाहर दे मुल्कां दे विच कतल करवा रही है हुण इह क्यों करवा रही है ਇਹ ਤਾਂ ਕਰਵਾ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਹੁਣ ਥੋੜ੍ਹੇ ਚਿਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਗਲੇ ਸਾਲ 2024 ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਦੇ ਅਤੇ ਕਈ ਸੂਬਿਆਂ ਦੇ ਇਲੈਕਸ਼ਨਸ ਆ ਰਹੇ ਹੈ ਜਿਵੇਂ 2019 ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਲੈਕਸ਼ਨਸ ਹੋਏ ਸੀਗੇ ਅਤੇ ਹਿੰਦੁੱਤਵਾ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਬਾਲਾਕੋਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣੀ ਏਅਰਫੋਰਸ ਤੋਂ ਹਮਲਾ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਰਵਾਤਾ ਸੀਗਾ ਬੰਬਾਰੀ ਕਰਵਾਤੀ ਸੀਗੀ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਭੜਕਾਤਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਦਹਿਸ਼ਤਗਰਦ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵੀ ਖਬਰ ਲੈ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਮਰਵਾ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਹੁਣ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹ ਦੋਨੋਂ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ਹੀਦ ਕੀਤਾ ਆਪਣੇ ਨਿੱਜਰ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਅਤੇ ਸੁਖਦੂਲ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਇਹ ਵੀ ਹਿੰਦੁੱਤਵਾ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਕਹਿ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਦਹਿਸ਼ਤਗਰਦ ਸੀਗੇ ਅਤੇ ਦਹਿਸ਼ਤਗਰਦਾਂ ਦਾ ਕੰਮ ਹੈ ਪਰ ਮੇਰਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕਿ ਦਹਿਸ਼ਤਗਰਦਾਂ ਨੂੰ ਪੈਸੇ ਕੌਣ ਦਿੰਦਾ ਜਿਹੜੇ ਇੰਟੈਲੀਜੈਂਸ ਸਰਵਿਸਿਜ਼ ਦੇ ਕੋਲ ਪੈਸਾ ਕਰੋੜਾਂ ਅਰਬਾਂ ਰੁਪਿਆਂ ਦਾ ਹੈ ਨੈਸ਼ਨਲ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਐਡਵਾਈਜ਼ਰ ਦੇ ਕੋਲ ਉਹਦੀ ਆਡਿਟਿੰਗ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਅਤੇ ਉਹ ਤਾਂ ਖਰਚ ਕਰਕੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਵੀ ਖੜਾ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ ਕਿ ਤੂੰ ਫਲਾਣੇ ਨੂੰ ਮਾਰ ਦੇਵੇ ਅਤੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤਾਂ ਅਮੈਰੀਕਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਤੇ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਦੋਂ ਦਾ ਚੱਲਦਾ ਆ ਰਿਹਾ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣਿਆ ਹੋਊਗਾ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਫੇਮਸ ਬਹੁਤ ਮਸ਼ਹੂਰ ਸ਼ਿਕਾਗੋ ਦੇ ਗੈਂਗਸਟਰ ਹੁੰਦੇ ਸੀਗੇ ਉਹ ਵੀ ਪੈਸੇ ਲੈ ਕੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਮਰਵਾ ਦਿੰਦੇ ਸੀਗੇ ਸੋ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਸੀਰੀਅਸ ਹੈ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਹਰੇਕ ਸਿੱਖ ਨੂੰ ਹਰੇਕ ਇਨਸਾਨ ਨੂੰ ਦੇਖਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਕਿਵੇਂ ਬੀਜੇਪੀ ਅਤੇ ਆਰਐਸਐਸ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਆਪਣੇ 2024 ਦੇ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਇਲੈਕਸ਼ਨਾਂ ਦੇ ਲਈ ਤਿਆਰੀ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਫਿਰ ਦੂਸ਼ਣ ਲਾ ਦਈਏ ਜਿਵੇਂ ਬਾਲਾਕੋਟ ਦੇ ਵਿੱਚ 2019 ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਮਲਾ ਹਵਾਈ ਜਹਾਜ਼ ਏਅਰਫੋਰਸ ਨਾਲ ਕਰਾ ਕੇ ਕਿਹਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਵੀ ਸਰਜੀਕਲ ਸਟ੍ਰਾਈਕਸ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਡਰਦੇ ਨਹੀਂ ਹੈ ਸੋ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਏਜੰਡਾ ਹੈਗਾ ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਮੈਂ ਹੈਗਾ ਇੱਥੇ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਸੈਸ਼ਨ 'ਚ ਹੈ ਚਲੋ ਮੇਰੀ ਨਹੀਂ ਬਣਦੀ ਕਿਸੇ ਦੇ ਨਾਲ ਪਰ ਕੱਲ੍ਹ ਮੈਂ ਬੀਬੀ ਸੋਨੀਆ ਗਾਂਧੀ ਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਮੁਖੀ ਹੈਗੇ ਹੈ ਵਿਰੋਧੀ ਧਿਰ ਦੇ ਕਾਂਗਰਸ ਦੇ ਚੌਧਰੀ ਸਾਹਿਬ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਵੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਮਸਲਾ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਠਾਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਅਤੇ ਬੀਬੀ ਸੋਨੀਆ ਗਾਂਧੀ ਨੇ ਬਹੁਤ ਪੋਜ਼ੀਟਿਵ ਰਿਪਲਾਈ ਮੈਨੂੰ ਦਿੱਤੀ ਹੈ
कि असि भी फिक्रमंद है कि इस तरह सिखा का कतल बाहर के मुल्कों के हो गया हूँ आ जरा नवा विनिपेग होया मेरा मतलब है सारा मुल्क अमरीका की बरतानिया की न्यूजीलैंड की ऑस्ट्रेलिया की जिन्होंने फाइव आईज कहती है गठबंधन है जथेबंदी है इन्हों भी हम उत्ते उठ के जरा पूरी तरह इंडिया की इस सरकार की खबर लेनी चाहती है कि एक तुसी कितों काम फड़ लिया कि तुसी साडे मुल्कां दे विच तुहाडी जुरत किवें पई कि तुसी साडे इत्थों दे शहरी सिटीजन नूं तुसी बाहरों पैसा दे के जां अपने जिहड़े सफीर खन्ना ओटवा दे विच जिहड़े रॉ दे दफ्तर हैगे है इंटेलीजेंस दे दफ्तर है उत्थों तुसी किसे नूं भी शहीद कर सकदे है क्यों सिखां दे विचों सो ये मैं सारी कौम दे अगे रखना चाहुंदा हां कि ये मैनू बीबी सोनिया गांधी ने भी ते चौधरी साहब जिहड़े लीडर ऑफ विरोधी धिर है उन्होंने बहुत पॉजिटिव दसिया साडे बिट्टू जी हैगे है मैंबर पार्लीमेंट लुधियाने तो उन्होंने भी बड़ी पॉजिटिव मेरे नाल गल कीती है कि असी इस मुद्दे नूं चखांगे फिर सरदार अमर सिंह साडे फतेहगढ़ साहब तो मैंबर पार्लीमेंट है उन्होंने भी मैं मिल चुके हैं उन्होंने भी कहा कि असी इस की गल नूं चखदे हां कुदरती जो मैं पार्लीमेंट के उत्थे बादल दल के प्रधान सरदार सुखबीर सिंह आ गए उन्होंने नाल उन्होंने सत्कारयोग धर्मपत्नी हरसिमरत कौर जी भी सीगे उन्होंने ध्यान दे विच भी लिया तो उन्होंने कहा असी बहुत फिक्रमंद है मैं क्या फिर आप बूह खोलते हैं क्यों करके पार्लीमेंट के हॉल तो बाहर ही असं गल कर रहे थे मैं क्या आओ चलीए हूँ फिर यह मुद्दा उठा दीए तो कहते ये सानू पता ले लें दो माहौल का तो मैं क्या जी माहौल का पता कर लो ती तो जाके अगे अपन सीटा तो पार्लीमेंट के बैठ गए मैं जाके इन्होंने पिछे बैठ गया पर मैं उदों पता लग्या कि जो सरदार ते सरदारनी बादल बाहर नूं जाण लगे स्पीकर दे कमरे च चले गए फिर सरदार MP जिहड़े साडे फतेहगढ़ साहब है उन्हां नूं मैं पुछया सरदार अमर सिंह नूं कि हुण सुखबीर सिंह ते सरदारनी साहब बाहर आउणगे कहिंदा जी इह स्पीकर दा जिहड़ा कमरा है उहदा पिछे नूं वी खुलदा है की पता है पार्लीमेंट दे विच आउण जां ना आउण सो इस तरह सिख लीडर खिसकते है कि इस नूं सामने तौर दे उत्ते चैलेंज नहीं करना चाहते है जिवें चर्चिल ने दूजे जंग दुनिया दे विच कहा सीगा वी विल फाइट ऑन द बीचेस वी विल फाइट इन द माउंटनस वी विल फाइट इन द स्ट्रीट्स इस तरह मैं हिंदुत्वा नूं दसना चाहुंदा है कि साडी स्टेट है नहीं असी हथियारबंद लड़ाई नहीं लड़ सकते पर एक चीज मैं तुहानूं दस दवां कि असी हरेक घर दे विच हरेक गली दे विच हरेक सड़क दे उत्ते जिथे भी हैगे हैं असी हुण रजिस्ट करांगे कि तुसी बहुत कुछ कर लिया साडे उत्ते इतों अगे तुहानूं असी नहीं चलन देणा हुण तुसी सारे सिख कौम ते जिन्ने भी साडे साथी दूजियां कौमां दे हैं इहदी रेजिस्टेंस शुरू कर दो कि असी बिल्कुल एहो जी सिखां दा कतलिया नहीं होण देना हुण मेरा सवाल है मैनू कोई डर नहीं लगता हैगा मेरी उम्र 78 साल दी हो गई है जे मैनू इस सरकार ने मरवाउणा है सिक्योरिटी दे नैशनल सिक्योरिटी दे अफसर ने मैनू मरवा सकते हैं पर इहदे सिट्टे बहुत वड्डे निकलणगे जिवें संत जरनैल सिंह भिंडरां वालिआं नूं शहीद करवाया मैं उन्हां दी हसीयत तों बंदा तां नहीं है पर इहदा असर जरूर पऊगा सिखां दा जिहड़ी जद्दोजहद है अपनी आजादी लैण नूं।
इन्होंने शब्दों के नाल आप तो मैं हुक्म लेंदा और फतेह अर्ज करदा वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह विवेले खालिस्तान। ये कैसे जरूरत हुई तेरी एक एक बिट्टे को दस नंबर का जो बदमाश कोतवाली अमृतसर का है उसके साथ तुम मेरी बात करा रहे हो दे मारे कसर है। आप ऐसे देखो दलाई लामा जी को इंडिया ने पनाह दी है ठीक है अगर बाहर का मुल्क उनको मार देता है तो मोदी साहब तो चीख मारेगा ही वो तो निराश होगा। ऐसे ट्रूडो साहब जो उधर के सिटीजन्स हैं सिख उनको मरवा देना नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर और रॉ और आईबी और मिलिट्री इंटेलिजेंस मिस्टर मान वहां गैंग वॉर चल रहा है एक गैंग ने दूसरे गैंग को मार दिया भारत सरकार का क्या लेना देना इससे। ये आपकी सोच है पर कनाडा में सिखों को कत्ल कर देना असैसिनेट कर देना आपने खालिस्तान मान साहब बनाने तो चले जाओ पाकिस्तान आपने खालिस्तान बनाना चले जाओ कनाडा साहब आपने अपनी बात को रखा बिट्टा साहब आपने मिस्टर मान का मिन नहीं बिल्कुल नहीं बिल्कुल नहीं। मैं आपसे पूछता हूँ ये बिट्टा वही है जो अमृतसर कोतवाली में ब्लैक शीटर है ये साइकिल चोर है इसकी नहीं देखिए ये आप किसी केस के बारे में बनी हुई है ये नहीं उसने क्या बोला मेरे खिलाफ ऐसी बात आपने हिम्मत क्यों की कि वो ऐसी बात मेरे खिलाफ करे आपके स्टेशन के ऊपर ये बिट्टा कौन होता है। उन्होंने खालिस्तान की बात की है हम नहीं बर्दाश्त करेंगे आपने तो करना कर लो मेरी जमीर नहीं है आप मैं देख रहा हूँ यार एक बंदा पग बनने की कोई काम कर रहा है ना इसका मतलब है वो खालिस्तानी है वो टेररिस्ट है तुसी झंडे चक्की फिरो तुसी पार्टियां बना के प्रमोट कर लियो भी फलानी पार्टी नु सपोर्ट असी थोनू कहा भी तुसी टेररिस्ट हो बोलता भी वो है भी जेड़ा जमा सिर दा चावल नाथ जी नु दुखी कोई साला पुछदा नहीं उस मेहनत कश बंदे नु तुसी साले ओ कह रहे होंगे भी तुसी खालिस्तानी हो तुसी टेररिस्ट यार लई किन्ना ईजी आ सानू रेडिकल कहना किन्ना ईजी आ सानू देशद्रोही कहना जे असी उहना लई सरहद ते बंदूक फड़ के जाने आ लड़दे आ ते सानू कहने आ जय जवान जे असी आपदे हक मंगदे आ अज जय किसान क्यों नहीं कह रहे अदरवाइज सानू अज अतवादी कह देंगे सानू खालिस्तानी कह देंगे सानू सेपरेस्ट कह देंगे सानू पाकिस्तानी कह देंगे सानू देशद्रोही कह देंगे तुसी आपदे हक मंगन निकलो तो सही।